بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهله والصلاة على أهلها والسلام على من اتبع الهدى أما بعد اس بزم میں شرکت میرے لیے ایک سچی سعادت اور مسرت کی بات ہے اور میں ممنون ہوں شکر گزار ہوں اپنے تمام بزرگوں کا جو یہاں تشریف رکھتے ہیں خصوصیت کے ساتھ صدر بزم شفیق استاد جناب پروفیسر خالد محمود صاحب جناب پروفیسر اختر الواسعی صاحب اور ہمارے عزیز القدر دوست جناب پروفیسر شفیق رسول صاحب پروفیسر احمد محفوظ صاحب اور جناب معین شاداب صاحب اور تمام حضرات تشریف فرما یہاں پر جناب سید لائق رضوی صاحب ہم سب کی طرف سے بے انتہا قدردانی تحسین تقدیر تجلیل تکریم کے مستحق ہیں انہوں نے ایک بہت ہی اہم عنوان پر کتاب تالیف فرمائی البتہ جو یہ بات کہی جا رہی ہے بار بار کہ 25 سال کی محنت کے بعد یہ کتاب سامنے آئی ہے تو میں انہوں نے تو یہ بات نہیں کہی میں عرض کر رہا ہوں 25 سال کا عرصہ اگر ہم وقت کی اضافیت پر نظر رکھیں ریلیٹیویٹی پر تو 25 سال کا وقفہ 25 سال کا عرصہ 25 سال کی مدت ایک لحاظ سے کچھ بھی نہیں ہے اور ایک لحاظ سے بہت بڑی مدت ہوتی ہے اس مدت میں انہوں نے جو کچھ محنت کی ہوگی تلاش جستجو فرمائی ہوگی یہ اس تلاش اور جستجو کا صرف ایک خلاصہ ہے جو ہمارے سامنے آیا ہے میں اسے خلاصہ کہتا ہوں حقیقت تو یہ ابھی نہ جانے کچھ کتنا کچھ ان کے کاغذات میں ان کی فائلوں میں محفوظ ہوگا اور میں نے یہ بات ان سے بھی گزارش کی اور اب آپ تمام حضرات کے سامنے مقرر عرض کر رہا ہوں کہ جو پروفیسر اختر الواسعی صاحب نے بھی فرمایا کہ یہ ان کا پہلا پڑاؤ ہے یہ پہلی منزل ہے گام اول ہے اس کو ایک پروجیکٹ بنا کر ایک منصوبہ بنا کر مستقل طور پر آگے بڑھانے کی ضرورت ہے یہ صحافی ہیں ادیب ہیں لیکن اس کتاب میں دیکھتا ہوں کہ صحافتی زبان ادبی اپروچ تنقیدی نظر اور تحقیقی محنت یہ چاروں عناصر یکجا ہو گئے ہیں اور تنقید کے اعتبار سے تنقید کے تعلق سے میں نے کہیں اس سے پہلے ایک جملہ لکھا ہے اسے آپ کے سامنے عرض کرنا چاہ رہا ہوں لیکن اس جملے میں 3 اصطلاحیں سیر و سلوک اور عرفان و تصوف کی ہیں عرفان و تصوف اور عملی سیر و سلوک میں جب کوئی واصل منزل کسی سالک راہ کی تربیت کے لیے کوئی دستور عطا کرتا ہے تو اس میں عموماً یہ 3 اصطلاحیں استعمال ہوتی ہیں ایک اصطلاح مشارطے کی ہے ایک اصطلاح مراقبے کی ہے اور ایک اصطلاح محاسبے کی کہ اگر انسان اپنے نفس کی تکمیل کرنا چاہتا ہے نفس کی تربیت کرنا چاہتا ہے اور حضور حق
में बारियाबी चाहता है, अल्लाह सुबहानहु व तआला तक पहुंचना चाहता है, तो उसे रोजाना ये रियाजत करनी चाहिए कि जब सुबह उठे तो मुशारता करे। मुशारता शर्त से है, शर्त यह है कि खुद अपने नफ्स के साथ शर्त करे कि आज दिन भर, ये 12 घंटे 13 घंटे 14 घंटे, आज दिन भर हजरत हक सुबहानहु व तआला की कोई नाफरमानी नहीं करूँगा। अपने नफ्स से शर्त करता है, आज दिन भर नाफरमानी ना करने की जो शर्त है ना, इसके मानी ये है कि मैं अपने को हुजूर हक में पाऊंगा, मैं महसूस करूंगा कि मैं उसकी महजर में हूँ। बुजुर्गान कहा करते थे कि दर महजर खुदा गुनाह ना कोनी थे, खुदा के सामने तो गुनाह ना करो, और खुदा तो सामने हर वक्त है। तो ये मुशारता पहली मंजिल है। दूसरी मंजिल है मुराकबा। अब पता नहीं अवामी तसव्वुर मुराकबे का क्या है, मैं हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया की बस्ती में गुफ्तगू कर रहा हूँ, और यहाँ जी चाह के इस इस्तिलाह की वजाहत भी कर दूँ। मुराकबे के मानी आम तौर पे तो ये समझते हैं लोग, कोई साहब अगर सर बज़ानू बैठे हुए हों, दीन और दुनिया और खुदी और खुदा से गाफिल, तो कह दिया जाता है मुराकबे की हालत में। मुराकबा गफलत का नाम नहीं, सरापा बेदारी का नाम है। मुराकबा इस अमल का नाम है कि इंसान खुद अपनी जात का रकीब बन जाए, यानी वो जो शर्त की है सुबह कि आज हम हजरत हक सुबहानहु व तआला की कोई नाफरमानी नहीं करेंगे, फिर अपने नफ्स की निगरानी करे एक रकीब की तरह, कहीं नाफरमानी तो नहीं हो रही है, कहीं नाफरमानी तो नहीं हो रही, कहीं कोई ऐसा कदम तो नहीं उठ रहा है जो रजाए हक के बरखिलाफ है। तो ये अमल मुराकबे का अमल है। और उसके बाद तीसरा अमल है मुहासबा। जब दिन ख़त्म हो जाए और आप रख्ते ख्वाब पर पहुँचें, तख्ते ख्वाब पर पहुँचें, तो ख्वाब से पहले, सोने से पहले मुहासबा करें कि वो जो मुशारता किया था सो दिन भर उस मुराकबे में कामयाबी हुई या नहीं। अगर वाकई कामयाबी हुई तो सजदे शुक्र के साथ सोए, और अगर कामयाबी नहीं हुई, खुदा न खास्ता कोई ख़ता हो गई, कोई गुनाह हो गया, कोई लफ्ज़िश हो गई, तो फिर तौबा इस्तग़फ़ार के बाद सोए। ये अमल जब रोज़ होता है तो नफ्स बहुत तेज़ी के साथ हजरत हक की तरफ बढ़ता है। बहरहाल ये बात मैंने मौजू से हट के कही, लेकिन जब यहाँ आया हूँ तो एक बात थी कहना चाहता था, और इस बस्ती में, इस एकेडमी में कहना चाहता था, और इसलिए भी कहना चाहता था कि ये तीनों इस्तिलाहें मैंने इस जुमले में इस्तेमाल की हैं। अदबी तनकीद, माजी का मुहासबा, हाल का मुराकबा और मुस्तकबिल का मुशारता है। अदबी तनकीद, माजी का मुहासबा, हाल का मुराकबा और मुस्तकबिल का मुशारता है। यानी तनकीद निगार का काम सिर्फ सरमाए सुखन को मौजूदा मुसलमा मेयारों पर परखना ही नहीं है, बल्कि मुख्तलिफ असनाफ सुखन के अंदर पोशीदा इम्कानात की निशानदेही, पोशीदा इम्कानात की निशानदेही और उनकी मानवियतों और मुनासबतों की तौसीन भी है। ये एक अपनी ही तहरीर से एक इक्तिबास मैंने पढ़ दिया। ये काम जो इन्होंने किया है अवामी मरसिये की रिवायत, इसमें माजी में कहे गए अवामी मरसियों का हवाला है, मुहासबा है, तनकीद है, लेकिन इसके साथ जो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि प्रोजेक्ट बनाकर काम करने की ज़रूरत है कि इन असनाफ की मानवियतों और मुनासबतों की निशानदेही की जाए और उसको जिंदा रखने का अमल है, जिंदा रखा जाए, परवान चलाया जाए। कभी किसी साहब ने किसी सिंफ के लिए कहा कि आप, पहले तो मैं अर्ज़ करूं, ज़रा सा ये आज़ाद गुफ्तगू हो रही है, घूम फिर के मरकज़ तो यही किताब है। एक बहुत अच्छे शायर और अदीब और
हम अजहर अदीब और दानिश्वर हुआ करते थे अली जवाद जैदी साहब मरहूम। अली जवाद जैदी साहब से जब मेरी पहली मुलाकात हुई और बात उनकी शायरी पर होने लगी तो एक मतलब का ठीक है आप शायरी से दिलचस्पी का इजहार तो कर रहे हैं मगर मियाँ आप शायरी का अहद ख़त्म हो चुका है, अब ये अहद जो है शायरी का अहद नहीं है, नसर का अहद है। इस जुमले से जो कुछ मैं समझा हूँ वो आप हजरात से गुजारिश कर दूँ। जब ये कहता है एक दानिश्वर कि अब शायरी का अहद ख़त्म हो चुका है तो मुराद ये है कि देखिए माजी में एक दौर था जब बाकायदा शायरी और उससे मुतालिका उलूम इल्म अरूज इल्म कवाफी उलूम बलागत सीखे जाते थे पढ़े जाते थे, उस्तादी और शागिर्दी का एक इंस्टीट्यूशन था और ये इंस्टीट्यूशन रोज़मर्रा की समाजी ज़िंदगी से जुड़ा हुआ था। सिर्फ एक अच्छे शायर होने की बिना पे लोगों को मुलाजमतें मिल जाती थी, शायर का कलाम माशरे पे असरअंदाज होता था। अब सिर्फ अच्छा शायर होने की बिना पर तो किसी को मुलाजमत मिलने से नहीं। तो बहुत सी चीज़ें एक इशारा मैंने अर्ज किया कि शायरी का दौर इस लिहाज से तो ख़त्म हो चुका है लेकिन चूंकि शायरी या अदब फ़नून अदब कुल के कुल ज़िंदगी की जमालियात से ताल्लुक़ रखते हैं, जब तक ज़िंदगी बरकरार है ये सब उलूम और फ़नून किसी न किसी सूरत से बरकरार रहेंगे और शायरी भी होती रहेगी। फिर शायरी के असनाफ पे बात आई, एक मरतबा एक साहब ने कहा कि भाई अब कसीदे का दौर ख़त्म हो गया। मैंने उनसे भी इख्तलाफ राय किया, मैंने कहा हज़रत एक सिन्फ़ सुखन के तौर पर अगर कोई सिन्फ़ सुखन वजूद में आ चुकी है तो वो कभी ये आप ना कहें कि इसका दौर ख़त्म हो गया, सिर्फ ये है कि उस सिन्फ़ सुखन को बरतने वाले क़ादिरुल कलाम शायर होने चाहिए या मुनासिबतें होनी चाहिए, मौक़े होने चाहिए, हालात होने चाहिए, ज़रूर होने चाहिए। कोई चीज़ जब वजूद में आ जाती है तो उस पर अदम का हुक्म लगाना बहुत मुश्किल है, ये फ़लसफियाना बहस है यहाँ नहीं छेड़ूंगा। इसी तरह यानी कसीदा, देखिए अब मैं अर्ज़ करूँ कि कसीदा दरबारों में कहा जाता था, ठीक है, अब खैर इसे तंज समझ लीजिएगा जो भी समझ देगा, सहाफ़ी हजरात ज़्यादा कदर करेंगे इसकी। आज क्या कसीदे नहीं कह रहे लोग? और किस किस तरह से कह रहे हैं, किस किस उसलूब में कह रहे हैं, क्या क्या अपनी हयातें बिगाड़ बिगाड़ के कह रहे हैं और किस किस के लिए कह रहे हैं। तो एक तरफ कसीदे की उस सिंफ की अगर हुरमत महफूज हो तो एक करो जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या इन्नदीन औलियाउल्लाह इनकी बारगाहों में जो कसीदे शुआरा ने कहे और आज भी कह रहे हैं वहां आप देखिए कि सिर्फ कसीदा जिंदा है बहसियत सिर्फ ये सिर्फ यानी कसीदा जो आपको कुदरत अता करता है पुरशिकोह जबान इस्तेमाल करना। जाहिर कसीदे की जबान अलग है और गजल की जबान अलग है, अगर कोई गजल की जबान में कसीदा कहे या कसीदे की जबान में गजल कहे तो जाहिर वो मायूब समझी जाती है, नासिक के गुनाहों में से गुनाह यह भी शुमार किया जाता है। जहाँ तक इस सिंफ का ताल्लुक है ये सिंफ जिंदा रहेगी, शर्त यह है कि इसको बरतने वाले मौजूद हों। यही हाल मरसिए का है, मरसिया अच्छा अभी तो असनाफ और बरतने के ताल्लुक से करूँ, इनमें से हर सिंफ इंसानी नफ्स को इंसानी जहन को इंसानी वजूद को पूरी इंसानी शख्सियत को किसी न किसी रुख से मुतासर करती है और उसके दर्जे कमाल तक पहुँचने में मददगार होती है। शेर व अदब असलन इंसानी शख्सियत को नशोनमा देने के लिए ज़रूरी है, नशोनमा पाता है इंसान शेर व अदब के साय में। तो अशआर या है असनाफ़ नसर हो या असनाफ़ शेर, हर सिर्फ किसी न किसी रुख से इंसानी नफ्स और इंसानी रूह और इंसानी वजूद और इंसानी कमालात को परवान चढ़ाता है किसी न किसी रुख से।
गज़ल अपने अंदाज़ से तरबियत करती है, कसीदा अपने अंदाज़ से तरबियत करता है, मरसिया अपने अंदाज़ से तरबियत करता है, रुबाई अपने अंदाज़ से तरबियत करती है। तमाम असनाफ सुखन का एक काम है जिसे मैं कहता हूँ कि ये इल्मियाती और तरबियती जाविये से अगर अदब का मुताला करें, अच्छी चीज़ की सताइश करना, अच्छे की सताइश करना जिंदगी के हकदार में से है। अगर वाकई कहीं कोई अच्छा है और उसकी तारीफ करनी है तो आपको कसीदा कहना आना चाहिए। अगर हुस्न है और हुस्न सताइश चाहता है और उसे आपके दिल में मोहब्बत है तो इस मोहब्बत का इजहार करने के लिए आपके अंदर मश्क सुखन होनी चाहिए, सलीका होना चाहिए, गजल काम आएगी वहां पर। इस सब में मरसिया इंसान को, इंसान के दिल को जो सोज व गुदाज अदा करता है और जो कदर गम से आशना करता है, और कम से कम उसकी हद यह है कि मरसिया इंसान को शकी बनने से बचा लेता है। शकी उल्कल नहीं होगा इंसान अगर सिंफ मरसिया का मुताला करता रहे, और वो भी वो मरसिया जो सरकार सैयद शहादा हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मुतालिक है। ये तो उर्दू की खुशकिस्मती है कि इसमें जब किसी और तरह के मरसिए का जिक्र होता है तो इजाफत लगाते हैं, शख्सी मरसिए कैद लगाते हैं, लेकिन जब मुतलक इतलाक के साथ ये कलिमा आप अदा करते हैं मरसिया, तो जहन फौरन उस मरसिए की तरफ जाता है जो करबलाई मरसिया है। ये उर्दू जबान की खुशबख्ती है कि उर्दू जबान की नज्म भी और उर्दू जबान की नसर भी शुरू हुई है जिक्र मुबारक हजरत मोहम्मद वाले मोहम्मद से, जिसमें इस गम शहादत करबला का अंसुर बहुत गालिब रहा है और इसने बहुत परवान चढ़ाया है जबान को। इजाजत दीजिए कि मैं ये बात भी अर्ज करता हुआ आगे बढ़ूं। आज इस दौर में जब न जाने कितने सियासी और समाजी और इक्तसादी असबाब हैं जबान के जवाल के, पूरी दुनिया में उर्दू दां हलकों का और उर्दू शनास हलकों का और उर्दू का अदबी और शेरी ज़ौक रखने वाले हलकों का इजाफा होता जा रहा है, और इस इजाफे में मैं पूरे यकीन से अर्ज कर रहा हूँ आपके इन अवामी मुशायरों से कहीं ज़्यादा असर उन आज़ादारी की मजलिसों और मरसियों और नौहा खानियों का है जो पूरे ग्लोब पर होती हैं। ऑस्ट्रेलिया से लेकर अमेरिका तक तो ये फ़कीर पूरी दुनिया में सफ़र करता है और हर जगह, यानी अगर आप अंदाज़ा करें तो 24 घंटे में कोई एक लम्हा ऐसा नहीं आप पाएंगे कि इस ग्लोब पर कहीं ना कहीं फर्श अज़ा बिछा हुआ होगा और कहीं ना कहीं मजलिस इमाम हुसैन हो रही होगी और कहीं ना कहीं मरसिया पढ़ा जा रहा होगा, और ये उर्दू का मरसिया पढ़ा जा रहा होगा। सिर्फ अरबी या फारसी या तुर्की या और ज़बानों का तस्करा नहीं कर रहा हूँ मैं, उर्दू मजलिसों की तादाद इतनी है और जिसमें बिला इख्तिलाफ़ और बिला इम्तियाज़ मसलकों मिल्लतों मज़हब लोग शरीक होते हैं। मैं वाशिंगटन गया, ये बात 1990 की है, वहाँ एक साहब होते थे अख्तर अब्बास साहब रिजवी, वर्ल्ड बैंक में बहुत बड़ी पोजीशन पे थे। उन्होंने कहा कि जब मैं गया हूँ 90 में तो उनकी भवें भी सफ़ेद हो चुकी थी और बिल्कुल वो एक पायरे लाहूती नज़र आ रहे थे, लेकिन उन्होंने कहा जब मैं यहाँ आया था वाशिंगटन में तो मैंने मजलिस अज़ा एक मुनाकिद की थी और उसका वो या उसकी तासीस की थी और वो आज तक बरकरार है, और मैंने अपने बच्चों को वसीयत कर दी है कि बरकरार रखें, और उसका इम्तियाज़ ये है, खसूसियत है कि उसमें शरीक होने वाले मुसलमान भी होते हैं, ईसाई भी होते हैं, यहूदी भी होते हैं, और न जाने कितने उन्होंने गिनाए, और कहा इस साल मैं चाहता हूँ कि वो मजलिस आप पढ़ें। खैर वो मजलिस भी मैंने पढ़ी, लेकिन ये मिसाल अर्ज कर रहा हूँ कि वाशिंगटन से लेकर और गोया के मेलबर्न तक, सिडनी तक और दुनिया की अक्सर जगहों पर
مجالس کا سلسلہ ہے اور اردو زبان میں مجالس کا سلسلہ ہے. ایک مرتبہ زنجبار جانا ہوا افریقہ, اور وہاں اتفاق سے تھا تو میں اس وقت وہاں کا تقریباً بلکہ تحقیقاً سرکاری مہمان تھا, وہاں کے وزیر اعظم کا مہمان تھا, وہ ایک تقریب الگ ہے کس مناسبت سے تھا. جب وہاں لوگوں کو معلوم ہوا کہ یہ فقیر آیا ہوا ہے تو انہوں نے فوراً اپروچ کیا اور کوشش کی کہ یہاں ایک مجلس اعظم منعقد ہو اور میں اس میں خطاب کروں. جب میں گیا تو میں فکر مند تھا کہ کس زبان میں گفتگو کروں گا. میں یہاں کے لوکل لوگوں کی زبان سواہلی ہے, اس کے بعد دوسری ان کی زبان کچھی یا گجراتی ہے, اس کے بعد انگریزی ہے, تو میں کس زبان میں خطاب کروں. منتظر تھا, میری مشکل حل کی مرضی ہے. مجلس سے پہلے جو پیشخانی کے لیے صاحب آئے انہوں نے اردو میں مرثیہ پڑھا اور میں نے دیکھا کہ سب لوگ محظوظ ہو رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں. یعنی عام گفتگو میں تو وہ بے تکلف اردو میں نہیں بات کر سکتے, لیکن مجلس سمجھ میں آ رہی ہے ان کے اور اچھی طرح سے وہ محظوظ ہو رہے ہیں. میرے لیے آسانی ہو گئی, میں نے بھی پھر تقریر اردو میں کی. یہ ایک حقیقی صورتحال ہے اس وقت اس کرہ ارض پر کہ اردو زبان اپنی ادبی قدروں کے ساتھ پوری دنیا کے نقشے پر بوسیلے غم سید الشہداء پروان چڑھ رہی ہے. تو یوں بھی ہماری یونیورسٹیز میں درسگاہوں میں مرثیے کی صنف کو ہرگز نظر انداز نہیں کیا جانا چاہیے. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا, مرثیہ بظاہر ٹھیک ہے, صرف رونے رولانے کی چیز معلوم ہوتا ہے, لیکن یہ صرف رونے رولانے کی چیز نہیں ہے. مرثیے کے اصناف میں, مرثیے کے بیان میں, مرثیے کے بیانیے میں, اور اب تو مرثیہ صرف ایک بیانیہ صنف سخن نہیں ہے. میر انیس و مرزا دبیر کے دور تک یا اس کے بعد ان کے مقلدین میں مرثیہ صرف ایک تاریخی بیانیہ تھا, یعنی تاریخی بیانیہ کا شعری اظہار. لیکن علامہ نسیم امروہی اور اس طرح کے شعرا نے تو اس کو ایک فکری بیانیہ بنا دیا. تاریخی بیانیہ سے اب یہ فکری بیانیہ کی منزل میں آ چکا اور آج بھی زندہ ہے, آج بھی زندہ ہے. جوش کے مرثیے, جمیل مظہری کے مرثیے, نسیم امروہی کے مرثیے, آل رضا کے مرثیے, اور اس کے بعد جناب بہت سے, ایک طویل فہرست ہے. یہ تو صنف مرثیہ سے متعلق بات تھی کہ ہر صنف ہمیں متاثر کرتی ہے. ہماری زندگی کی ضرورت ہے, ہمارے نفس کی ضرورت ہے, ہماری تربیت کا حصہ بنتی ہے. اب رہی بات عوامی روایت کی, یعنی عوامی مرثیوں کی, تو یہ فکری اعتبار سے آپ کی کتاب, ظاہر ہے میرا ایک رجحان طبع جو ہے عموماً پہلے فکری مسائل اور نظریاتی مسائل کی طرف جاتا ہے, پھر عملی مسائل کی طرف آتا ہے. یہ ایک افتاد طبع. عوامی مرثیے کل بھی تخلیق ہوئے, زیادہ آج بھی ہو رہے ہیں اور ہوتے رہیں گے. ایک طرف وہ مرثیہ ہے جسے ہم, آپ نے کلمہ بہت اچھا استعمال کیا تھا, اشرافیہ. ادب عالیہ اشرافیہ کے ذوق سماعت کی آسودگی کے لیے ہوتا ہے, لیکن صرف یہی نہیں, صرف یہی نہیں, بلکہ غیر متمدن معاشرے ہمیشہ تمدن کی طرف آگے بڑھتے ہیں. غیر مہذب معاشرے ہمیشہ تہذیب کی طرف آگے بڑھتے ہیں, اور تمدن اور تہذیب کی ترقی کا یہ عمل مسلسل رہا ہے اور رہے گا. اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ چیزیں عوامی سطح پہ وجود میں آتی ہیں اور پھر وہ بلند سے بلندتر سطح تک ترقی کرتی چلی جاتی ہیں. اس سطح کی بھی اپنی اہمیت ہے اور اس سطح کی بھی اپنی اہمیت, اپنی جگہ برقرار رہے گی ہمیشہ. عوامی مرثیے, اب ظاہر ہے کہ ابھی یہاں کسی نے یہ جملہ کہا تھا کہ عوامی مرثیوں میں حیات وغیرہ نہیں ہوتی. نہیں جناب, مجھے اس سے بھی اختلاف ہے.
किसी ने इसी दिल्ली में सदर सदूर जनाब मुस्तफ़ा खां आज़ुर्दा या शेफ्ता, दो में से किसी की तरफ ये अब इस वक्त जहन में नहीं है, गालिबन हाली रावी हैं इसके, कि किसी ने उनके सामने मीर अली का वासिया पढ़ना शुरू किया। पहला ही मिसरा पढ़ा, आज शब्बीर पर क्या आलम है तन्हाई। उन्होंने कहा बस आगे पढ़ने की कोई जरूरत है, वासिया तो यहीं मुकम्मल हो गया। ये जो नश्तरियत है, ये जो नश्तरियत है गम की, एहसास गम की, ये आपको अनीस ही क्या नहीं मिलेगी, ये आपको इन अवामी बरसियों में भी मिल जाएगी। इनके बोल, चाहे वो जारी हो, चाहे तहे हो, ताहा हो, चाहे वो और असनाफ हो, ये सब असनाफ हैं। और औजान के एतबार से भी ये जो हमारे अरूजी दानों ने 18, 20, 19 बहरें और औजान मुकर्रर कर लिए हैं, मैं इससे कभी ना मुत्तफिक था ना मुत्तफिक हूँ। कोई भी तबीयतदार, कोई भी बेदार कल्ब इंसान जिंदगी की लहरों को कोई महदूद कर सकता है? हर मौज हस्ती एक बहर बेकरा है और उसके तहत न जाने कितने औजान वजूद में आ सकते हैं। ये एक अलग बहस है, ये औजान नाकाफी हैं और ये हमारी आजिजी है कि हम इन्हीं बहरों और इन्हीं वजनों के पाबंद होकर रह रहे हैं। ये महज ये सिर्फ इस बात का सबूत है कि हमारे अंदर कोई बड़ा शायर वजूद पैदा नहीं हो रहा है। अगर कोई बड़ा शायर पैदा हो जाएगा, अगर फिर कोई अमीर खुसरो पैदा हो जाए, तो न जाने कितने वहूर और अजान की मजीद तख्लीक कर सकता है। बहरहाल इस पर सोचते रहिएगा। तो ये वहूर और अजान मिलेंगे कहाँ से? खलील इब्न अहमद ने कैसे दरियाफ्त किए थे ये औजान? अवामी बोल, अवामी बोल। बहुत से बोल होते हैं जो गुफ्तगू में और आप बाद में देखिए तो किसी ना किसी वजन में मौजू निकलेंगे। ये जो औरतें दादी अम्मा नानी अम्मा बच्चों को लोरी सुनाते हुए या बहलाते हुए या मिलकर रोते हुए, जब कहीं गम होता है खानदान के लोग आते हैं, मिल के लिपट के रोते हैं औरतें खासतौर पर और औरत हो या मर्द, उस वक्त जो बेसाख्ता बरजस्ता इनके जबानों से जुमले निकलते हैं, कोई लिखता चला जाए बाद में इन्हीं जुमलों से न जाने कितने औजान तख्लीक हो सकते हैं, न जाने कितने नए वजन और नई बहरें वजूद में आ सकती हैं। इस एतबार से इस मजमू में मौजूद नमूनों का मुताला इस जिहत में भी मुफीद होगा। और फिर जो इसमें लफ्जियात इस्तेमाल हुए हैं, मैं मुज़क्कर ही इस्तेमाल करता हूँ इसे, लखनऊ का पाबंद हूँ, बाज़ जगहों पर जो लफ्जियात आए हैं उन लफ्जियात की रोशनी में भी लिसानियाती मबाहिस में भी बहुत कुछ मदद मिल सकती है। तो लिसानियात, अरूज और शेरी जमालियात से लेकर और इंसानी नफ्स की तरबियत तक न जाने कितने अनामीन हैं जो इस किताब की रोशनी में ज़ेर बहस लाए जा सकते हैं, जिन पर गुफ्तगू हो सकती है, मुज़ाकरे हो सकते हैं। मैं तहे दिल से तबरीक पेश करता हूँ जनाब लईक रिज़वी साहब को और मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने एक होलिस्टिक अप्रोच के साथ ये किताब लिखी है। और इंशाल्लाह जैसा कि प्रोफेसर अख्तरुल वासे साहब ने फरमाया था, ये किताब उन्हें एक ज़िंदगी जावेद अता करेगी। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।